हेलो एवरीवन, अब बज रहे हैं रात के 12 और मैं कर रही थी थोड़ा सा किचन की साफ़ सफाई। और आप देख सकते हैं काम बहुत ज़्यादा है, लेकिन इस काम में मेरे साथ मेरी डेज़ी बैठी हुई है। डेज़ी मुझे छोड़ के बिल्कुल भी नहीं जा रही। ये है मेरी रात की साथी। इतना बिजी होने के बावजूद भी डेज़ी से मैं इतना कह रही हूँ, जाओ सो जाओ बेटा, जाओ सो जाओ, लेकिन डेज़ी नहीं, डेज़ी मान ही नहीं रही है। डेज़ी कह रही है साथ में सो जाओ। अब बताइए, इतना काम छोड़ के मुझे इनके साथ सोने जाना पड़ेगा। अब वो सो जाओ चल के डेज़ी।